शहर की उस पुरानी हवेली में जहाँ चांदनी रातें अपनी चुप्पी से मोहब्बत की कहानियाँ कहती थीं, वहाँ अब सिर्फ नफरत और गलतफहमियों की स्याही बिखरी हुई थी। आरव और सना के बीच जो रिश्ता था वो अब अजनबीपन की धुंध में खो चुका था। लेकिन मोहब्बत अगर सच्ची हो तो वक्त की कोई भी आंधी उसे पूरी तरह मिटा नहीं सकती। सना अपने कमरे की खिड़की से बाहर देख रही थी। चांदनी रात की रोशनी उसके चेहरे पर गिर रही थी, मगर उसकी आंखों में उदासी थी। हाथ में वही पुरानी डायरी थी जिसमें आरव के लिए लिखी गई अधूरी गज़लें अब भी सांस ले रही थीं। हर लफ्ज उसकी मोहब्बत की गवाही दे रहा था। अगर वो अब भी मुझसे प्यार करता है तो क्यों नहीं लौटता, सना ने खुद से सवाल किया। उसी पल दरवाजे पर हल्की सी दस्तक हुई। वह चौंक गई। इतनी रात को कौन आ सकता है? धड़कनें तेज हो गईं। दरवाजा खोला तो सामने आरव खड़ा था। वही आंखें, वही मुस्कान, मगर अब चेहरे पर एक गहरी उदासी थी। सना, उसकी आवाज में एक कंपन था। सना को यकीन नहीं हुआ कि आरव उसके सामने खड़ा है। कुछ देर दोनों बस एक दूसरे को देखते रहे। वह पीछे हट गई, जैसे खुद को संभाल रही हो। तुम यहाँ क्यों आए हो? उसकी आवाज में नाराजगी थी। आरव ने गहरी सांस ली। क्योंकि मैं अब और तुम्हारे बिना नहीं रह सकता, सना ने अपनी आंखें झुका ली। तुमने मुझसे झूठ बोला आरव। तुमने कहा था कि तुम्हें मेरी जरूरत नहीं। मैंने झूठ कहा था क्योंकि मैं डर गया था तुम्हारे प्यार से, तुम्हारी मासूमियत से। लेकिन सना, सच ये है कि मैं हर लम्हा तुम्हें महसूस करता रहा। सना के दिल की दीवारें जैसे टूटने लगीं, मगर वह इतनी आसानी से पिघलने वालों में से नहीं थी। अगर मैं कहूँ कि मैंने तुम्हें भुला दिया है, उसने जानबूझकर दर्द भरे शब्द कहे। आरव मुस्कुराया, मगर उसकी आंखें नम थीं। अगर ऐसा होता तो आज तुम्हारी आंखों में आंसू नहीं होते। सना, मोहब्बत इतनी आसानी से खत्म नहीं होती। सना का दिल तेजी से धड़कने लगा। मैंने तुम्हारे बिना जीने की कोशिश की। आरव आगे बढ़ा और उसके हाथों को अपने हाथों में ले लिया। मगर हर दिन अधूरा था, हर रात तन्हा थी। मैं तुमसे दूर जाकर भी तुम्हारे करीब ही था। सना ने अपने हाथ छुड़ाने की कोशिश की, मगर आरव ने उसे और कसकर थाम लिया। क्या तुम सच में चाहती हो कि मैं यहाँ से चला जाऊं? सना ने उसकी आंखों में देखा। वहाँ सिर्फ मोहब्बत थी। नहीं, उसने धीरे से कहा। आरव ने उसे अपनी बाहों में भर लिया। सना की आंखें बंद हो गईं, जैसे उसकी रूह को सुकून मिल गया हो। सना, मैं चाहता हूँ कि हमारी कहानी फिर से शुरू हो, बिना किसी नफरत, बिना किसी गलती के। सना ने उसके कंधे पर सिर रख दिया। मोहब्बत तो कभी खत्म ही नहीं हुई आरव, बस हमने खुद को रोक लिया था। आरव ने हल्की मुस्कान के साथ उसके चेहरे को छुआ। तो इस बार खुद को मत रोको। सना ने कोई जवाब नहीं दिया, बस अपनी आंखें बंद कर लीं और अपने होंठ आरव के करीब ले आई। चांदनी रात की गवाह बनी वो हवेली फिर से एक खूबसूरत मोहब्बत की कहानी लिखने लगी। सना की आंखों में वो सारी बातें उमड़ने लगीं जो कभी वो आरव से कहना चाहती थी, मगर हालात ने हमेशा रोक लिया। हवेली की दीवारें, वो पुरानी तस्वीरें, वो अधूरी गज़लें, सब आज फिर से गवाह बनने वाले थे एक बिछड़ी हुई मोहब्बत के मिलन के। आरव ने उसके चेहरे को अपने हाथों में थाम लिया, उसकी आंखों में गहराई से देखा। सना, तुम जानती हो, जब तुम मुझसे दूर गईं, तो ऐसा लगा जैसे मेरा वजूद ही खो गया हो। मैंने बहुत कोशिश की तुम्हें भुलाने की, लेकिन हर सुबह तुम्हारे बिना अधूरी थी, हर रात तुम्हारे बिना वीरान। सना ने हल्की सी आह भरी। अगर ऐसा था तो तुमने मुझे वापस बुलाने की कोशिश क्यों नहीं की? क्यों मुझे ऐसा महसूस होने दिया कि मैं बस एक भूल थी तुम्हारी जिंदगी में? आरव की आंखों में पछतावे की परछाई झलकने लगी। मैं डर गया था सना, मुझे लगा शायद तुम मुझसे नफरत करने लगी हो।
मुझे लगा शायद तुम्हारे बिना मैं खुद को संभाल लूंगा, लेकिन सच्चाई ये है कि मैंने सिर्फ अपना दर्द बढ़ाया। सना ने अपना हाथ धीरे से छुड़ाया और खिड़की की ओर चली गई। चांदनी रात का उजाला उसके चेहरे पर गिर रहा था, मगर उसकी आंखों में अब भी एक सवाल था। और अब क्यों लौट आए हो? आरव कुछ पल चुप रहा, फिर उसकी तरफ बढ़ा। क्योंकि अब मैं और नहीं जी सकता तुम्हारे बिना। सना, मैं अपनी गलती मानता हूँ, लेकिन प्लीज मुझे एक मौका दो। हम फिर से शुरू कर सकते हैं, बिना किसी गलतफहमी के, बिना किसी दूरी के। सना ने गहरी सांस ली। तुम्हें पता है आरव, मैंने तुम्हारे बिना जीने की कोशिश की, खुद को यह यकीन दिलाने की कोशिश की कि मैं तुम्हारे बिना खुश हूँ, लेकिन हर गजल, हर लफ्ज मुझे तुम्हारी याद दिलाता रहा। हर रात तुम्हारी बाहों की गर्माहट को तरसती रही। आरव ने धीरे से उसका हाथ पकड़ा और उसकी उंगलियों को अपने होठों से छू लिया। तो फिर इस बार खुद को मत रोको सना। हमारी मोहब्बत इतनी कमजोर नहीं थी कि उसे नफरत की हवा उड़ा ले जाए। सना ने आरव की आंखों में झांका। वहाँ कोई झूठ नहीं था, सिर्फ बेपनाह मोहब्बत थी। वो मोहब्बत जो उसने खुद को जताने से रोकी थी, मगर आज उसकी दीवारें गिरने लगी थीं। क्या तुम वाकई चाहते हो कि हम फिर से शुरू करें? उसकी आवाज हल्की थी, मगर उसमें उम्मीद की लौ थी। आरव ने उसे अपनी बाहों में भर लिया। हाँ सना, इस बार मैं तुम्हें कभी खोने नहीं दूंगा। सना ने अपनी आंखें बंद कर ली, उसकी बाहों में समा गई। हवेली की पुरानी दीवारों ने फिर से मोहब्बत की सरगोशियां सुननी शुरू कर दी। चांदनी रात की ठंडी हवा अब एक नई कहानी लिख रही थी, एक ऐसी कहानी जो अधूरी नहीं रहेगी। हवेली की उस पुरानी दीवारों में जैसे नए रंग भर गए थे। चांदनी रात में वो दोनों बस एक दूसरे की बाहों में समाये खड़े थे। सना की आंखें हल्की हल्की भीग गई थीं, मगर अब उनमें न कोई गुस्सा था, न शिकवा, बस एक सुकून था जिसे उसने सालों से महसूस नहीं किया था। आरव ने उसके चेहरे को अपनी उंगलियों से छुआ, जैसे उसकी हर तकलीफ को मिटा देना चाहता हो। सना, आरव की आवाज हल्की मगर गहरी थी। सना ने उसकी तरफ देखा। क्या आरव ने उसके बालों को हल्के से पीछे किया और उसके माथे पर एक नरम सा चुंबन रख दिया। मैं तुम्हें फिर कभी खोना नहीं चाहता। सना की सांसें तेज होने लगी। वो जानती थी कि उसके दिल की हर धड़कन इसी इंसान के लिए थी, मगर जो दर्द उसने झेला था वो भी भूलना इतना आसान नहीं था। उसने थोड़ा पीछे हटते हुए कहा, आरव, मैं तुमसे प्यार करती हूँ, लेकिन डरती हूँ। अगर फिर से वही हुआ तो। आरव ने उसका हाथ अपने हाथों में लिया, उसकी उंगलियों को अपनी उंगलियों के बीच कसकर पकड़ा। इस बार कोई गलतफहमी नहीं होगी, कोई दूरी नहीं होगी सना। मैं तुम्हें अपने दिल की गहराइयों से चाहता हूँ, और इस बार अगर तुम कहो तो मैं तुम्हें हर रोज, हर पल यह यकीन दिलाने को तैयार हूँ कि मैं सिर्फ तुम्हारा हूँ। सना ने उसकी आंखों में देखा। वहाँ सिर्फ प्यार था, सच्चाई थी। हवेली की खिड़की से आती ठंडी हवा ने उनके बीच की दूरी को और कम कर दिया। आरव ने उसकी ठुड्डी को हल्के से ऊपर उठाया और बहुत धीरे से कहा, सना, अगर तुम चाहो तो मैं हर सुबह तुम्हारी आंखों में आंखें डालकर तुम्हारे लिए एक नई गजल लिख सकता हूँ। मैं तुम्हारे हर आंसू को अपनी पलकों में कैद कर सकता हूँ। मुझे बस एक मौका दो, मेरी मोहब्बत को तुम्हारे दिल तक फिर से आने दो। सना के होंठ हिलने लगे, मगर वो कुछ कह नहीं पाई। उसका दिल तेजी से धड़क रहा था। उसकी उंगलियां खुद ब खुद आरव के हाथ को कसकर पकड़ने लगी। मैं, सना ने हल्की आवाज में कहा। हाँ सना। आरव ने उसके चेहरे पर आए कुछ बालों को पीछे किया। मैं फिर से प्यार करने से नहीं डरना चाहती। उसकी आवाज में हल्का कंपन था। आरव मुस्कुराया। तो मत डरो सना, बस मुझे अपने पास रहने दो। सना ने धीरे से अपना सिर उसकी छाती पर रख दिया। आरव ने उसे और करीब खींच लिया।
हवेली के उस पुराने आंगन में जैसे वक्त थम सा गया था। चांदनी रात गवाह बनी हुई थी दो दिलों के फिर से मिलने की। आरव, सना ने धीमे से कहा, हम अगर मैं कहूँ कि मैं चाहती हूँ कि तुम मेरे साथ हमेशा रहो, तो आरव ने उसकी आंखों में झांका, जैसे इस सवाल का जवाब देने के लिए उसे ज्यादा सोचने की जरूरत ही नहीं थी। तो मैं अपनी पूरी जिंदगी तुम्हारे नाम कर दूंगा सना। उसने उसकी हथेलियों को चूमा। तुम कहो तो मैं तुम्हारी मोहब्बत में हर रोज नया इंसान बन सकता हूँ। तुम कहो तो मैं हर सुबह तुम्हारे नाम की धड़कने सुन सकता हूँ। तुम कहो तो मैं अपनी सांसों को तुम्हारी सांसों से बांध सकता हूँ। सना की आंखों से दो मोती छलक पड़े। उसने हल्के से आरव के चेहरे को अपने दोनों हाथों में लिया और बहुत धीरे से उसके करीब चली आई। तो फिर सना ने फुसफुसाया, इस बार हमें कोई अलग नहीं कर सकता। और उस रात हवेली की पुरानी दीवारों ने एक नई मोहब्बत की दास्तान लिखी, एक ऐसी दास्तान जो कभी अधूरी नहीं रहेगी। हवेली की पुरानी दीवारें आज फिर मोहब्बत की नर्म सरगोशियों से गूंज रही थीं। चांदनी रात की हल्की ठंडी हवा आरव और सना के बीच के हर फासले को मिटा रही थी। दोनों की आंखों में बस एक दूसरे के लिए बेतहाशा प्यार था, जिसे कोई और देख नहीं सकता था, बस महसूस कर सकता था। आरव ने हल्के से सना के गालों को छुआ, जैसे यकीन कर रहा हो कि वो कोई ख्वाब नहीं बल्कि हकीकत है। सना की सांसें तेज हो गईं। आरव ने बहुत धीरे से कहा, अब तो कह दो सना कि तुम मुझे पूरी तरह अपना बना चुकी हो। सना ने उसकी आंखों में गहरे झांका। उसके दिल की हर धड़कन बस एक ही बात कह रही थी कि उसने आरव को कभी छोड़ा ही नहीं, बस हालात ने उन्हें दूर कर दिया था। उसने मुस्कुराते हुए कहा, कह तो दिया आरव, मेरी हर खामोशी, मेरी हर नजर तुम्हारी ही तो थी। आरव ने गहरी सांस ली और सना को अपनी बाहों में समेट लिया। अब कोई नफरत, कोई गलतफहमी, कोई दूरी उनके बीच नहीं थी। हवेली की खिड़की से चांद की रोशनी अंदर आ रही थी, जैसे खुद भी इस मिलन की गवाह बनना चाहती हो। सना, अब से हर सुबह मैं तुम्हारी आंखों में मोहब्बत का सूरज उगता देखूंगा और हर रात तुम्हारी बाहों में सुकून से सोऊंगा। सना ने हल्के से उसकी छाती पर सिर रख दिया। और मैं हर रोज तुम्हारी मोहब्बत में खुद को और गहरा डूबते देखूंगी। आरव, उन दोनों ने चुपचाप एक दूसरे को देखा। इस बार कोई शब्द जरूरी नहीं थे।